मेरे नबी का फरमान है, सबसे ज्यादा अल्लाह अपने बंदे को प्यार से देखता है जब वो सजदे में हो, जब वो सजदे में हो। और अल्लाह की कसम, जन्नत में किसी बंदगी का शौक ना होगा सिवाय नमाज, लेकिन ये लज्जतें वहाँ नहीं मिलेंगी। नमाज के अंदर खड़े होना, रोना, गिड़गिड़ाना, मांगना, ये मौत पर खत्म हो जाएगा।